هُوَ الَّذِي أَنزَلَ عَلَيْكَ الْكِتَابَ مِنْهُ آيَاتٌ مُحْكَمَاتٌ هُنَّ أُمُّ الْكِتَابِ وَأُخَرُ مُتَشَابِهَاتٌ فَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ ابْتِغَاءَ الْفِتْنَةِ فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ ابْتِغَاءَ الْفِتْنَةِ وَابْتِغَاءَ تَأْوِيلِهِ وَمَا يَعْلَمُ تَأْوِيلَهُ إِلَّا اللَّهُ والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب الحمد لله والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد میرے اسلامی بھائیوں دوستوں عزیزوں وہ باتیں جو منہج سلف سے نہیں ہیں اسی کے تعلق سے کچھ باتیں ہم سن رہے ہیں تو اس سلسلے میں بہت ساری باتیں ہمارے پاس آ چکی ہیں ایک آخری بات جہاں ہم نے اپنی بات کو ختم کیا تھا وہ حزبیت اور خفیہ تحریک ہے سمجھ میں آیا نہیں سمجھ حزبیت یعنی پارٹی بنانا حزب بولتے نہیں حزب کے معنی ہیں پارٹی بنانا الگ الگ آج لوگ کیا کرتے ہیں ہم لوگ مسلمانوں کو جوڑنا چاہ رہے ہیں ایک نئی پارٹی بنا دیں جوڑنے کے لیے کیا کرتے ہیں ایک نئی پارٹی ایک اور پارٹی بناتے ہیں تو پارٹی بنانا و اور خفیہ تحریک خفیہ تحریک کے معنی ہیں سیکرٹ لوگوں میں بلڈنگوں کے اوپر چھپے چھپے جماعتیں بنانا ایسی بنانا اسی کے تعلق سے گفتگو ہے انشاءاللہ اس کے تعلق سے کل ہم بات کریں گے اس کے بعد اس لیے کہ تھوڑا لمبی گفتگو ہے آج جو ہمارے ساتھ بات ہے وہ یہ ہے کہ نصیحت سے سکوت ایک مسلمان اپنے لیے اور دوسروں کے لیے ہمیشہ منافع بخش ہوتا ہے اس کی ساری باتیں حرکتیں دوسروں کے لیے سود مند ہوتی ہیں فائدہ دینے والی ہوتی ہیں اسی لیے شیخ نے یہاں لکھا لیس من منہج السلف السکوت عن النصیحة للہ ولرسول سلف کا یہ منہج نہیں ہے کہ وہ خاموش رہے تو بہت سارے لوگ کہتے ہیں ہم بھی کبھی ارے ہم کو کیوں یہ سردرد جانے دو نا جو چاہے کر لے ہم اپنی جگہ مزے میں ہیں ہم کو نہیں چاہیے سردرد اگر ہر کوئی ایسا سوچے تو معاملہ مشکل ہو جائے گا النصیحہ خیر خواہی کس کے لیے اللہ کے لیے اور اس کے رسولوں کے لیے اور اس کی کتابوں کے لیے عام مسلمانوں کے لیے اور مسلمانوں کے اماموں کے لیے تو اسی سلسلے میں کچھ باتیں میرے اور آپ کے سامنے ہیں اس حدیث کا کیا مطلب ہے اسی کو ہم آج کے اس درس میں سنیں گے تو پہلی چیز یہ بات سمجھ میں آئی کہ ہم ہر ایک کے لیے خیر چاہنے والے ہیں میں نہیں چاہوں گا جنید نہیں چاہیں گے کہ کسی کا برا ہو کسی کو بیماری آئے کسی کو نقصان آئے کوئی نقصان سے دوچار ہو کوئی غم میں مبتلا ہو یہ میں نہیں چاہوں گا یقیناً آپ بھی نہیں چاہیں گے اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں مشہور صحابی جریر بن عبداللہ البجلی صحابی ہیں وہ صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں بایعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بیعت کیا بیعت اوت کیا بولیں گے اسے میں نے بیعت کیا کن باتوں پر بیعت کیا اقام الصلاۃ نماز کی پابندی نماز کی پابندی یہ بہت بہت اہم چیز ہے میں اپنے دوستوں سے کہتا ہوں خاص کر فجر کی نماز کبھی ہم سے فوت نہ ہو
हम लोग पढ़ लेते हैं बाद में 8-10 बजे 7 बजे उठ के पढ़ लेते हैं, तो ये ईमान का मजहर नहीं है। मुसलमानों का मजहर ये है कि वो फजर की नमाज आप पढ़ें। सबसे अच्छा मंजर तब देखने को मिलता है आप फजर की नमाज पढ़कर हफीजिया से जब बाहर निकलते हैं तो कितना अच्छा लुक होता है, सुबह सुबह सुहाना मंजर, आप बैठे बाहर निकले। ये और बात कि आप चाय पीने जाएं वो बात के हिस्से हैं, लेकिन जब आप बाहर निकलते हैं तो कितना अच्छा मंजर देखने को मिलता है। ये कुछ और भी अल्लाह ताला ने आपको वक्त दे दिया, आप बैठ गए इशराक तक, इशराक की नमाज पढ़ लिया, आप बाहर निकले। तो जरीर बिन अब्दुल्लाह रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि मैंने अल्लाह के नबी सल्लम के हाथ पर बैत किया इकामस्सला नमाज की पाबंदी पर, व ईताज़्ज़का ज़कात के अदा करने पर। अल्लाह के नबी सल्लम ज़कात की अदायगी का हुक्म उन्हीं को देते थे जो ज़कात दे सकते थे। कोई फ़कीर है, हकीर है ना, उसको हम ज़कात के बारे में नहीं बोल सकते हैं। वन्नुस्ह लिकुल्ली मुस्लिम, अन्नुस्ह के माने हैं खैरकाही, खैरकाही हर मुसलमान के लिए, हर मुसलमान के लिए हम क्या करें। ये मसला बड़ा मुश्किल है। आज लोगों के अंदर पार्टियां हैं, जमात हैं, आज हमारी दुश्मनियां तो इतने आगे हैं, खुद हमारे जो हमारे साथ उठते बैठते थे हमारे सलाम का जवाब देना भी उनको दुश्वार हो गया है। देखिए कैसा इस्लाम है, इनकी क्या सलफियत है, ये कौन से अहले हदीस हैं, अल्लाह ताला बेहतर जानता है। अद्दीन अन्नसीहा वन्नुस्हु लिकुल्ली मुस्लिम, सहाबी रसूल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बैत करते हुए कहते हैं हर मुसलमान के लिए, चाहे वो कोई भी मुसलमान हो, मुवहिद है, मुशरिक नहीं है, तो मैं उसके साथ खैर काह बन जाऊं। खैर काह का मतलब खैर के माने भलाई, काह फारसी का लफ्ज है, भलाई चाहने वाला, मैं उसके लिए भलाई चाहने वाला बन जाऊं। वन्नुस वल अमाना सिफतुन लिरसुलिल्लाहिल किराम, नसीहत दूसरे के लिए अच्छाई चाहना, अमानत, ये तमाम रसूलों में ये क्वालिटी रही है जो अल्लाह ने अता फरमाई है, और मुत्तकियों की भी ये क्वालिटी है, मोमिनों की क्वालिटी है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसका दर्जा बुलंद करते हुए कहा अद्दीन अन्नसीहा, दीन पूरे का पूरा खैरखाही। दीन आपको क्या सिखाता है, खैरखाही। खैरखाही के मतलब आप मेरा भला चाहें, आप मेरा किसी तरह से नुकसान न चाहें कि ये घर बर्बाद हो जाए, इस घर में बीमारियां बसेरा कर लें, ये घर के बच्चे ना पढ़ें, जाहिल निकलें। सुभान अल्लाह, बहैसियत मुसलमान आप दूसरे मुसलमानों के लिए खैरखाही चाहें। इसीलिए हदीस में आता है कि जब एक मुसलमान किसी दूसरे मुसलमान के लिए दुआएं करता है, दूसरे मुसलमान के बच्चों के लिए दुआ करता है, तो अल्लाह के फरिश्ते उसके लिए दुआ करते हैं वलकुम मिसला, तुमको भी वही मिले जो तुम उनके लिए चाहते हो। अगर भी दूसरे बलाएं मुसीबतें मांगे तो अगर मेरे बच्चे अच्छे हों, मेरे बच्चे तरक्की करें, मेरे बच्चे फलाह और कामयाबी पाएं, तो मुझे क्या करना है, दूसरों के बच्चों को दुआएं दें। तो उसके बदले वो हम ही दुआ करें ना करें, लेकिन अल्लाह के फरिश्ते क्या करेंगे, दुआ करेंगे। अद्दीन वन नसीहा वमाना दालिक, यानी दीन पूरे का पूरा खैर काही का मजमुआ है। फ़कालू लिमन या रसूल अल्लाह, अल्लाह के नबी सल्लम के सहाबा ने पूछा या रसूल अल्लाह खैर काही किसके लिए, हम किसके लिए चाहें कि वो खैर का हो जाए। फ़काल लिल्लाह, अल्लाह के लिए आप खैर काही चाहें। तो ये थोड़ा समझने की चीज़ है, अल्लाह वो सारों को भलाई देता है, अल्लाह के लिए आप क्या खैर चाहेंगे, हदीस समझना पड़ेगा। नहीं वले रसूल, अल्लाह के रसूल के लिए खैर खाही, अल्लाह की किताब के लिए, वले आइम्मतिल मुस्लिमीन सारे मुसलमानों के इमामों के लिए, व आम्मतिहिम और कॉमन पब्लिक के लिए आप खैर खाही चाहें। तो ये तो हमें समझ में आता है,
लेकिन अल्लाह के लिए क्या खैर खाही है, इसलिए कि अल्लाह है जो दुनिया और आखिरत की भलाइयाँ हमको अता करता है, अल्लाह है जो अता करने वाला है। हाँ, ला मुअती लिमा मनअत वला यनफउ ذل जद मिनकल जद। तो अल्लाह के लिए हम क्या खैर खाही चाहें इसको ज़िंदगी भर याद रख लें। कैसे? वन्नुस्हु लिल्लाह, अल्लाह के लिए खैर खाही चाहने का मतलब है यकूनु बितौहीदी, तौहीद के साथ अल्लाह की इबादत करें, यह अल्लाह के लिए खैर खाही। अल्लाह के साथ शिरक ना हो, अल्लाह ताला के साथ कोई ऐसी बात ना हो जो उसके कोई साझेदार आप ना बनाए, अल्लाह ताला के साथ किसी को शरीक ना करें। यकूनु बितौहीदी व इफरादुल इबा व इफरादुहु बिल इबादा, इबादत सिर्फ अल्लाह के लिए हो तो यह अल्लाह के साथ खैर खाही। वद्दअवतु इलैह, अल्लाह ताला की तरफ आप बुलाएं तो ये आप अल्लाह के साथ खैरखाही कर रहे हैं। तो बहुत सारे वीडियोस हम देखते हैं यूट्यूब में, शॉर्ट्स में, लोग आ रहे हैं पीर साहब को सजदा कर रहे हैं, पैसों की बारिश हो रही है, समझ में नहीं आता कि किसकी तरक्की हो रही है, इससे किसकी तरक्की होगी, अल्लाह की दीन का कोई फ़ायदा इसमें है? पीर साहब की तरक्की होगी, जिंदा हैं तब भी मज़े में, मर जाएं तब भी मज़े में, खूब बड़ा मज़ार बनेगा, औलाद पलेगी, सज्जादा नशीन होगी, औलाद पलेगी। लेकिन इस्लाम को इससे कोई फ़ायदा पहुंचा? इस्लाम को इससे कोई फ़ायदा नहीं है। हत्ता क़ाद देखिए, वली किताब लिल्लाह वली रसूल व नसीहत रसूल, ये तो समझ में आ गया, अल्लाह ताला के साथ नसीहत का ये माना है उसे तौहीद के साथ, उसकी अकेली इबादत के साथ अल्लाह ताला की तरफ बुलाना, ये अल्लाह ताला के साथ नसीहत है खैर काही। वली रसूल तकून बि इत्तिबाईही व सियर अला सुनन वल इहतिदाई बि शरीअती, अगर रसूल की शरीयत पर आप अमल करते हैं, उसकी सुन्नतों को फॉलो करते हैं, तो यह होगा कि आपने रसूल के साथ खैर खाही की। रसूल के साथ हम क्या खैर खाही करेंगे? रसूल तो अब है नहीं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है नहीं, रिसालत का सिलसिला ख़त्म हो चुका है। रसूल के साथ खैर खाही का मतलब ये है कि आपकी सुन्नतों को फॉलो करें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तक थे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गरीबों के लिए दुआएँ की। जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की हदीस आप पढ़ेंगे तो बड़ा ताज्जुब आपको होगा, कहते हैं कि उनके अब्बा ने इतना कर्ज किया था, बहुत कर्ज, और बहुत सारी बहनें थीं, और एक खजूर का बागीचा था, अगर वो खजूर के बागीचे में 5 मरतबा भी फल लग जाएं तब भी वो पूरा कर्जा क्या नहीं होगा, अदा नहीं होगा। तो एक मरतबा फल तोड़ने का वक्त आया, जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने क्या किया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को साथ लेकर वहाँ पहुँचे, अपने बागीचे में पहुँचे, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ तनावुल किया, खाया पिया, सोने के लिए लेटे, तो तकिया भी नहीं था, तकिया भी नहीं था। खैर उसके बाद जब मालूम हुआ लोगों को कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जाबिर के घर आए हैं, तो जितने लोगों का कर्जा था सारे के सारे कर्जा मांगने के लिए आ गए कि हमको इतना कर्जा देना, उतना कर्जा देना। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जाओ भाई, तुम अपने अपने थैले लेके आओ, जवालिक यानी बड़े बड़े जो वो लारी पर लोड करते नहीं प्याज, उसके बड़े बड़े थैले मोटे, वो सारे लोग अपना अपना कर्जा लेने के लिए आ गए। तो जाबिर रज़ी अल्लाह अन बड़े परेशान, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्होंने कर्ज़दारों से कहा कि कर्जे में जो है जितना है ले लो, थोड़ा कर्जा माफ़ कर दो। तो लोगों ने कहा कि नहीं नहीं हम अपना पूरा कर्जा वसूलेंगे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरा बागीचा घूमे, अल्लाह ताला से दुआ किया, अल्लाह ने इतना खजूर, उसमें इतना खजूर तोड़ते गए कर्जा क्या होता गया, सारे लोगों ने अपना कर्ज ले लिया। तो ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों खैर है जो अल्लाह ने इस उम्मत को अता फरमाया।
अल्लाह के नबी सल्लम खुद से नहीं देख सकते हैं, लेकिन अल्लाह उनको सबब बनाता है। अल्लाह ताला ने इतनी बरकत उनके हाथ में अता फरमाई कि जाबिर रजी अल्लाह ताला अनु का पूरा कर्जा क्या हुआ, अदा हो गया। तो रसूल के साथ खैर आप क्या करेंगे, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों को फॉलो करें, वल इहतिदाई बिशरियाती। तो दो चीज़ समझ में आ गई, अल्लाह के साथ खैर खाही क्या है, अल्लाह के रसूल के साथ खैर खाही क्या है, ये भी समझ में आ गया। अल्लाह की किताब के साथ खैर खाही क्या है, अम्मा लि किताबी फल मकसूद तअज़ीम अल किताब। अल्लाह की किताब के साथ खैर खाही ये है कि आप उस किताब की तअज़ीम करें, कुरान मजीद की तअज़ीम करें। मुझे अच्छी तरह याद है शेख आरके रहमहुल्लाह कुरान मजीद होता था तो उसके ऊपर एक तफसीर वाला कुरान भी रखने नहीं देते थे, कुरान के ऊपर क्या नहीं करते थे, कोई किताब नहीं रखना है। देखा आपने, बहुत सारी चीज़ें हमने उनकी ज़िंदगी में नोट किया। और एक मरतबा ऐसा भी हुआ, किसी छोटे बच्चे को बुलाया, बुला के बोला अच्छा फजर में कब उठते हैं, बुला के फजर में 10 मिनट पहले उठ जाते हैं। कहा कि ब्रश करके जाते हो, बुला के नहीं ब्रश हम फजर की नमाज की बात करते हैं। बुला के अल्लाह के सामने मुनाजात के लिए ठहरते हो तो बिना दांत साफ किए कैसे ठहरते हो। तो शेख बोलते थे कि ब्रश भी कब करना है, फजर से पहले कर लेना, इसलिए कि आप फजर की नमाज में अल्लाह के सामने जाएंगे तो तब आप साफ सुथरे हो, आप जिस जबान से जिस मुंह से अल्लाह के सामने मुनाजात कर रहे हैं वो खुशबू से मुअत्तर हो और आपकी आपके दांत साफ हो। इसलिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इकामत के वक्त भी क्या करते थे, मिसवाक करते थे। बरक अम्मा अली किताब है फल मकसूद तअज़ीम अल किताब, किताब की अज़मत होनी चाहिए, किताब से मुराद कुरान है, अल किताब कुरान की अज़मत होनी चाहिए, कुरान की तकरीम होनी चाहिए। कुरान की तकरीम का ये मतलब नहीं है कि आप हाथ कान पर लगाकर ज़ोर से क़िरात पढ़ें, हाँ तो कुरान की अज़मत का ये मतलब है कि वहिफ़्ज़ी व तिलावती, कुरान को आप हिफ्ज करें, उसकी तिलावत करें, वल अमल और साथ साथ कुरान पर अमल करने की कोशिश करें, व तहाकुम इलै, कुरान को अपनी जिंदगियों में आप फैसला कुन बनाएं, क्या करें, कुरान के मुताबिक तुम्हारी प्रॉपर्टी तकसीम हो, कुरान के मुताबिक तुम्हारी शादी ब्याह हो, कुरान के मुताबिक तुम्हारे जिंदगी के फैसले हों, वल इस्तिश व तदब्बुरे, कुरान पर आप गौर व फिक्र करें। अब क्या बोलते मालूम, कुरान के ऊपर कुरान को समझना, कुरान को गौर व फिक्र करना, ये एक मुज्तहिद मुतलक ही से हो सकता है, ये कॉमन आदमी कुरान को नहीं समझ सकता। शेख मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब रहमहुल्लाह उसूल सित्ता में 6वें उसूल में बहस लाते हैं कि लोग शैतान एक शुबह क्रिएट करता है, शैतान क्या करता, शुबह के माने डाउट, शुबह के माने डाउट, शैतान क्या डालता, वाह शकीब तू जा को कुरान को समझेगा, कुरान को समझने के वास्ते 15 इल्म होना कहते, जुनैद के जैसा जाको तुम अमराबाद में पढ़ना, कितने होना 15 इल्म, ऐसे ऐसे कंडीशन रखते। शेख लिखते हैं शायद ये कंडीशन अबू बकर और उमर रजी अल्लाह अनहुमा में भी नहीं होंगे, तब बिश तुम ना कुरान समझ में आएगा। उससे पहले अगर आप कुरान समझने की कोशिश करते हैं तो आप जिंदीक हैं, मजनून हैं, पागल हैं, कुरान आपके समझ में नहीं आता। अच्छा समझ में किसे आएगा, जो मुफ्ती साहब हैं उन्होंने समझेंगे, सो इमाम साहब समझेंगे, तुम्हें सब समझ में नहीं आया, तुम्हें पढ़ने की कोशिश नहीं करो। तो जैसे ब्राह्मण जो वो लोग कुछ ऐसा डालते थे कि सिर्फ ब्राह्मण ही समझे और अदर कास्ट के जितने लोग हैं वो
कुरान वो अपनी किताब जो भी है उनकी मजहबी किताब ना पढ़े, तो इस तरह से लोगों को जाहिल रखने की कोशिश है। पढ़ेगा तो समझ जाएगा, नहीं पढ़ेगा तो हमारी सियासत चलते रहेगी, हम जो भी पढ़ेंगे वो समझेगा कि कुरान पढ़ रहा है भैया, उसे मालूम तो नहीं है क्या पढ़ रहा है। तो ठीक है, तो जैसे कि इमाम साहब के बारे में कहा कि वो सारी सारी रमज़ान आया सारी सूरतें पढ़ी और सूरह यासीन मिस कर दिया, तरावी उन्होंने क्या किया सूरह यासीन में, तो लोग कम से कम सूरह यासीन लोगों को याद रहता है। तो एक साहब ने पूछ लिया कि आपने सूरह यासीन पढ़ा ही नहीं। बोला है सूरह यासीन किस पर पढ़ते हैं, मैयत पर पढ़ते हैं, नमाज में थोड़े ही पढ़ते हैं। तो उन्होंने क्या किया, उसको एक तरह का क्या कर दिया, बना तो दिया है लोगों ने, लेकिन ऐसा तो बोल सकते हैं, लेकिन उलमा अपने हद तक क्या हैं, अमीन हैं, दीन के अमीन हैं, वो अमानतदारी से दीन को लोगों तक पहुंचाते हैं। हम लोग उलमा से हुस्न ज़न रखते हैं, एक आध वाक़यात हो जाते हैं तो उस पर उमूमी हुक्म उलमा पर क्या नहीं कर सकते हैं, नहीं लगा सकते हैं। सारे अइम्मा सारे उलमा उम्मत के अमानतदार लोग हैं जो सही दीन लोगों तक क्या पहुँचाते हैं, सही तौर से पहुँचाते हैं। बहरेक अद्दीन व नसीहा, उसके बाद वो कहते हैं व नसीहतुल रसूल, यहाँ किताब के बारे में कहा कि किताब के साथ खैर ख्वाही ये है कि किताब की तावीम की जाए, किताब का एहतराम किया जाए, व हिफ्ज़िही व तिलावती, उसको याद किया जाए, व तिलावती उसकी तिलावत की जाए, वल अमल उस पर अमल किया जाए, व तहाकुम इलैह उसे जज बनाया जाए, व तदब्बुर उस पर गौर किया जाए। तो यहाँ मैंने आपको बताया कि शैतान ने एक डाउट क्रिएट किया है कि कुरान हर कोई समझ नहीं सकता है। कौन समझ सकता है, मुज्तहिद मुतलक जो मुफ्ती साहब हैं वही समझ सकते हैं। तो इस लेकिन उलमा लिखते हैं कि चलिए बात हम मान लेते हैं, कुरान में तीन टाइप की आयतें हैं। एक कुरान की आयतें ऐसी हैं जो सिर्फ मुज्तहिद मुतलक ही समझ सकते हैं। हाँ चले हम इब्तिदा से आते हैं, कुरान की कुछ आयतें ऐसी हैं जिसको आम समझ सकते हैं, आवाम का मतलब पब्लिक, पब्लिक क्या समझेंगे आप, वला तकरबुज़्ज़िना इन्नहु काना फाहिशा, जिना के करीब मत जाओ वो बहुत बुरी चीज़ है, आपके समझ में आया नहीं आया, उसके लिए आप जाएंगे आप दौड़कर मुफ्ती साहब के पास, इस आयत का क्या मतलब है, अरे ये तो खुला समझ में आ रहा है, उबुदु अल्लाह वला तुशरिकु बिही शैआ, वर्शिप अल्लाह ओनली, किसकी अल्लाह अकेले अल्लाह की इबादत करो और अल्लाह के साथ किसी को शरीक न करो, समझ में आया, अब इसके लिए किसी मुफ्ती की जरूरत नहीं। कुरान की कितनी ऐसी आयतें हैं जो हुर्रिमत अलैकुमुल मैता, मुर्दार तुम पर हराम कर दिया गया, समझ में आया, ऐसी बहुत सारी आयतें हैं आपकी समझ में आती हैं। कुरान की कुछ ऐसी आयतें हैं जिसको सिर्फ मुज्तहिद मुतलक ही समझ सकते हैं, कौन समझेंगे, कौन समझेंगे, सेकंड टाइप, फर्स्ट टाइप क्या आवाम, सेकंड टाइप मुज्तहिद मुतलक ही समझ सकते हैं, थोड़ी आयतें हैं जिसको आप समझ नहीं सकते हैं, उसके लिए मुफ्ती का सहारा लेना पड़ेगा, जैसे इन्ना नअतिल अर्दा नन्कुसहा मिन अतराफिहा, हम लोग ज़मीन के किनारों से ज़मीन को कम करते आ रहे हैं, समझ में नहीं आता है इसका सही मतलब क्या है, उलमा से मुफ्तियों से आप पूछेंगे समझ में आएंगे। एक तीसरा इल्म कुरान में वो है जो सिर्फ अल्लाह जानता है, ना मुज्तहिद मुतलक को पता है ना आवाम को पता है, ये कौन जानेंगे, अल्लाह ही जानेंगे, जैसे अलिफ लाम मीम, हरूफ मुकत्तआत हैं हमको नहीं मालूम, अल्लाहु आलम, लोगों ने बशर्ते के कहा है कि अलग अलग लेटर का ये मतलब ऐसा है, लेकिन हम क्या कहते हैं अल्लाहु आलम, अल्लाह ताला को मालूम है, हमको इसका ये मतलब मालूम नहीं है। तो अब मालूम हुआ कि कुरान में कितने उलूम हैं, तीन, तो सिर्फ कुरान को ये कह देना कि इसका इल्म सिर्फ मुज्तहिद मुतलक ही जानते हैं, ये सही है नहीं, ये गलत है, इसमें तीन उलूम हैं हिसाब से, ठीक है। अगर कुरान को सिर्फ अगर मुज्तहिद मुतलक ही जानते
तो अल्लाह ताला ये नहीं कहता अफला यतदब्बरून अल-कुरान अम अला कुलूबिन अक्फालुहा, क्या वो लोग कुरान पर गौर व फिक्र नहीं करते या उनके दिलों पर ताले पड़े हैं। अगर कुरान तुम्हारे समझ में आने की बात नहीं होती तो अल्लाह आपसे पूछता नहीं कि तुम कुरान पर गौर व फिक्र क्यों नहीं करते। अगर एक ऐसा आइलैंड है जहां जाने का कोई रास्ता नहीं, तो आपसे कोई नहीं पूछेगा भाई तो उसी वहां आप गए कि नहीं गए, बोला वहां जाने का कोई रास्ता ही नहीं तो हम कैसे जाएं। कुरान आपकी समझ में नहीं आने वाली चीज होती तो अल्लाह ये नहीं कहते अफला यतदब्बरून अल-कुरान अम अला कुलूबिन अक्फालुहा। जब अल्लाह ने यह बात कही है तो इसका मतलब यह हुआ कि आपको कुरान समझ में आता है। अल्लाह ताला ने 17 मरतबा सूरतुल कमर में कह दिया, कमर में कह दिया वलकद यस्सरनल कुरान लिज़्ज़िक्री फहल मिन मुद्दकिर, हमने कुरान को आसान किया है कोई नसीहत हासिल करने वाला। वलकद यस्सरनल कुरान लिज़्ज़िक्री फहल मिन मुद्दकिर, ठीक है समझ में आया। एक अल्लाह के साथ खैर खाही, दूसरा नबी के साथ, तीसरा किताब के साथ, हो गया। उसी के साथ साथ और शरीर वल इस्तिश्फा इबे, वल इस्तिश्फा इबे, कुरान के जरिए से आप शिफा चाहें, बीमारियां जितनी भी हैं आप क्या करें शिफा चाहें, अल्लाह ताला से दुआ करें कि अल्लाह ताला क्या दे शिफा दे। बाद तस्दीक बिमा जा फी, यानी जो कुरान की जो बातें हैं बाद तस्दीक बिमा जा फी, लेकिन कुरान में जो बातें आई हैं उस पर आप तस्दीक करें, सच माने। कुरान में है अल्लाह के पास एक जन्नत है और इस जन्नत में व फवा कि हम इम्मा इश्तहून, जो जो आप चाहेंगे वो आखिरत में मिलेगा। बहुत सारे फ्रूट हैं जिसको हम फ्रूट की दुकान पर सिर्फ दूर से देख के रह जाते हैं, नहीं कभी कोई आदमी खरीद नहीं सकता है लेकिन देख तो लेता है। लेकिन अल्लाह का वादा है वफवा कि हमिम्मा यश्तहून, जिस जिसकी भी तुम ख्वाहिश करोगे कहाँ मिलेगा, जन्नत में मिलेगा। कुरान ने कहा आप उस पर यकीन करें। जहन्नम है जो जिस्मों को जला देने वाली है, अलियाज़ु बिल्लाह, आप यकीन करें। यह है कुरान के साथ नसीहत, हो गया। एक तो अल्लाह के साथ, दूसरा और तीसरा, और उसके बाद एक और चीज़ हमारे साथ है व नुस्हु लिअइमतिल मुस्लिमीन, मुसलमानों के जो बड़े लोग हैं। अब ये ज़रूरी है कि हम इस्लामी ममलकत में हों तो हमारा फरमारवा हो, कोई किंग हो, नहीं। हम लोग यहाँ हैं, हमारे यहाँ बड़े बड़े लोग हैं, या मस्जिद के मुतवल्ली हैं, या हमारे जो भी आइकॉनिक पर्सन्स हैं उनके लिए हम क्या करें, उनके लिए हम क्या कर सकते हैं वो देखते हैं। ये देखिए وَنُصْحُ لِأَئِمَّةِ الْمُسْلِمِينَ يَكُونُ بِطَاعَتِهِمْ, वो जो भी बोले उसे हम सुन लें। अब हम हैं, अच्छा ये यूनिट है, यूनिट के अमीर साहब हैं, अमीर साहब के बातों को हम क्या करें, ओबे करें, उनकी इताअत करें, ये खैर काही, उनके लिए क्या है खैर काही। व दुआ इलहुम, उनके लिए हम दुआ भी करें, या अल्लाह हमारे अमीर साहब को अच्छा रख, उनके लिए खैर अता फरमा, भलाई अता फरमा, उनके टाइम में बरकत अता फरमा। आप जहाँ भी हैं, घर का अमीर बाप होता है, आप अपने अब्बा के लिए दुआ करें, उनके अब्बा आपकी दुआएं हैं जो उनके टेंशन में सुकून देती हैं। व इरशादिहिम बिलुत्फिन व अदमिल खुरूज अला सुल्तानिहिम, अगर उनको कुछ भी है तो आप नरमी के साथ उनको एडवाइस करें, अब्बा ऐसा नहीं ऐसा करेंगे, हाँ, और कोई बड़ा है, महल्ले का बड़ा है, मस्जिद का बड़ा है, नरमी के साथ आप उसे क्या करें एडवाइस करें कि नहीं इस काम को हम ऐसे कर लेते हैं, ये अच्छी चीज़ है। वअदमिल खुरूज अला सुल्तानिहिम, लेकिन ऐसा नहीं होगा कि आप उनके बागी बन जाएं, उनके साथ बगावत करें, अच्छा तुम्हें हमारी बात सुनते नहीं कि चलो हमारे तुम्हारे खिलाफ एक पार्टी बनाते, ऐसा नहीं होगा। कितनी पार्टियां हम बनाते जाएंगे, पार्टी बनाते बनाते तो हम थक गए हैं, तो इसीलिए हम क्या करते हैं, अब हम इस मोड़ पर हैं कि हम रास्ते से हट रहे हैं, हमको अभी आपसे लड़ना नहीं है,
हमको रास्ते से क्या हो जाना है, हट जाना है। अब ये मौका भी नहीं है कि हम हर एक से नबर्द आजमाई करते रहें, लड़ते रहें, फड़ते रहें, ना अब तो ये टाइम है हमारे पास। ठीक है, तो ये एक बात है वादमिल खुरूजी, ये तो हो गया अल्लाह के साथ, रसूलों के साथ, किताबों के साथ, इमामों के साथ, ये तो हो गया। तो यही हुक्म मस्जिद के इमाम का है, मस्जिद के मुतवल्ली का है, यूनिट के अमीर का है, आपके घर के बड़े बाप का है, जो भी आपका बड़ा है उसके साथ यही काम है कि या तो आप उनके साथ दुआ करेंगे, उनके लिए दुआ करेंगे, उनको अबे करेंगे, उनकी इताअत करेंगे, वो अच्छी बात अगर बोले तो उसे करेंगे, और उसे कोई गलत हो जाए तो अच्छे तरीके से उसे एडवाइस करेंगे, उनके खिलाफ बगावत हरगिज़ नहीं करेंगे। उसके बाद एक और चीज़ जो हमारे साथ रह जाती है कि तीसरी चीज़ आम लोगों के लिए आपको क्या करना है, आम लोगों के साथ आप कैसे, फ़ैकून बिशफ़क़त अलैहिम, आम लोगों के साथ आप शफ़क़त से पेश आए। शफ़क़त के माने मर्सी, मर्सी अच्छे तरीके से। हाँ, वबी तालीम जाहिलिहिम, अगर उनका कोई जाहिल है उसे बताएंगे, सिखाएंगे ये काम ऐसे करना है। तो इसीलिए मैं बोलता हूँ कि आप कोई प्रोग्राम रखें कि कितने हमारे मुसलमान लोग हैं, हुकूमत की कैसे कैसी स्कीम है जो हमारे मुसलमान जानते नहीं, तो जो भी नए नए स्कीम हैं आप एक, ये हमारा फ़र्ज़ है। आप अल्लाह ताला ने आपको इंटेलेक्चुअल बहुत ही हसास लोगों में से अल्लाह ने आपको पैदा किया है, बनाया है, तो जो हमारे सामने जो पब्लिक है, कॉमन पीपल है, जानते नहीं, उनको ही डेस्क कोई ये चलाएं ताकि उनको बताएं कि हुकूमत हेल्थ पॉलिसी आपकी क्या देती है, कितनी पॉलिसियाँ हुकूमत की हैं जिससे आप फ़ायदा उठा सकते हैं, या आधार अपडेशन है, कैसे कैसे आप नेम चेंज है, एड्रेस चेंज है, कैसे कैसे, कितने लोग हैं सिर्फ स्पेलिंग नाम की गलती की वजह से बहुत सारे काम नहीं कर पाते, स्पेलिंग रॉन्ग है, एक लेटर दो लेटर, आप उनको बताएं कैसे हम कर सकते हैं। किसी दिन यही रखें, यही रखें, कम से कम हमने 20 लोगों का हमने सही कर लिया तो 20 खानदानों का हमने सही कर लिया, कोशिश करें। ठीक है, उसके बाद वो कहते हैं वनुस व इरशाद आकिलिहिम, अगर उनका अकलमंद है, जाहिल को हम रास्ता बताएंगे, अगर उनका अकलमंद है तो उसके साथ खैर काही करेंगे, वसाफी हाजातिहिम, उनकी जो ज़रूरत हैं उसके लिए हम कोशिश करेंगे, कोई इतने ऐसे बीमार हैं उनके अखराजात तीमारदारी के लिए, इलाज मुआलजे के लिए पैसे नहीं हैं, आप उनकी जैसे हम लोग करते हैं, वसिदामली माहम, और साथ साथ उनसे जो सलूक हमारा है सच्चा सलूक हो, ऐसे नहीं हो जैसे मगरमच्छ के आंसू, क्या बोलते हैं, मगरमच्छ के आंसू, ऐसा हम नहीं करेंगे, हम लोगों के साथ वेरी क्लियर यानी फेयर, हमने पाक दिल रहेंगे, पाक दिल रहेंगे, यही हमारा मकसद है। अल्लाह ताला हमारे इस मकसद में हमको कामयाब करे। तो आज हमारी सारी गुफ्तगू थी अद्दीन अन्नसीहा, दीन खैर खाही का नाम है, लोगों से भलाई चाहने का नाम है। अल्लाह ताला से दुआ कीजिए कि ये सारी चीज़ें आप में हों, अल्लाह आपको खैर खाह बना दे अल्लाह के साथ, उसके रसूल के साथ, उसकी किताबों के साथ, उसके इमामों के साथ, आम लोगों के साथ, आप बहैसियत खैर खाह दुनिया में ज़िंदा रहें। जब तक ज़िंदा हैं दुनिया से जाएँ तो खैर खाह बन कर जाएँ। इंशाअल्लाह कुछ और बातें कल के दर्स में हम लेते हैं। अल्लाह ताला बेहतर बात सुनने और अमल करने की तौफीक दे। आमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु।